नहीं जोड़ सकते हैं। जैसे मान लो ट्रैक है ना, यानी वहां से वहां क्रॉस तक है। जैसे मान लो ये आपका सिम कनेक्टर का टिप्स है, क्या है आपका सिम कनेक्टर का टिप्स है, और यहाँ सिम आईसी का टिप्स है। ठीक है, ये सिम आईसी का टिप्स, ये हो गया या सिम टिप्स, ये देखने को चलता है। ठीक, आप देखो मैंने क्या बोला था, अगर मान लीजिए सबका ट्रैक में सूर्य को ट्रैक में बोल रहा है, किसी पर रीडिंग नहीं आ रहा है ना, सब में क्या हो गया, यार हो गया। इसमें भी मान लो ये ग्राउंड है, सिर्फ ये ग्राउंड है, ये बचा हुआ ग्राउंड भी कर रहा है, बाकी किसी पर रीडिंग नहीं आ रहा है। तो ग्राउंड के सामने वाला क्या होता है, ESR CR और ये DR। सपोज सभी में यानर हो गया, यानर मतलब सब में नो, सब में रीडिंग आना चाहिए ना, ये चारों में किसी में रीडिंग नहीं आ रहा है। क्या क्यों नहीं आ रहा है, क्योंकि इस कनेक्टर से आईसी का ट्रैक यूज हो चुका है। तो हम ट्रैक कैसे जोड़ेंगे, ठीक, तो आप एक बात जान लीजिए, जब ये ग्राउंड के बीच में है तो क्लियर है, हम तो इसका नाम जान जाएंगे कौन क्या है। अब यहाँ पे हम क्या बताए थे कि चेक करेंगे, मान लीजिए आपको किस पे डाउट है, एक मिनट इससे पूछे, आसमान बताएगा 1 2 3 4 5 6 7 8 कौन कौन बीसी हो सकता है, वेरी गुड। 2 या 4 पे डाउट है, कैसे क्लियर करेंगे, कहाँ से चेक करेंगे, कहाँ से चेक करेंगे, क्या आएगा तो हम उसको बीसी मानेंगे, प्रकाश ग्राउंड की सिम कनेक्टर से चेक करेंगे, सिम कनेक्टर से ट्रैक मिस है इसलिए तो याद आ रहा है, ग्राउंड से चेक करेंगे। हाँ क्या होगा, किसको चेक करो ग्राउंड से, बोल रहे सर बेसिन को सर, इसको चेक करेगा और 4 को सर। हाँ क्या होगा, अगर बीप हो गया तो वही है, जिसमें रीड हो गया तो वही है, इसमें रीडिंग आ गया सर तो वो है, इसमें बीप आ दोनों में रीडिंग आ रहा है, दोनों में रीडिंग आ रहा है, दोनों है, हम में से नहीं सर बोलो कैसे जानेंगे कि 4 है या 2 है, क्योंकि आप तो इससे तो कोई मतलब ही नहीं है ना, ट्रैक यूज हो रहा शिवा। हाँ सर बोलो, 1 और 3 को सर ग्राउंड से चेक करेंगे तो रीडिंग आ रहा है। 1 और 3 को सॉरी सर 2 और 4 को चेक करेंगे तो रीडिंग आएगा, रीडिंग आएगा 2 और 4 के बीच में। तो क्या करता है सर, और 4 से और 6 को ये करेंगे, फिर चेक करेंगे उसको। तुम बताओ कैसे जानेंगे ये बीसी में कि ये बीसी में, ट्रैक यहाँ से मिस है, ये बताया पिछले क्लास में, प्रैक्टिस वाला ने बताया था। बीसी अभी बोलूंगा, अभी बोलो कहाँ सर बताया, सर कम रेटिंग आएगा वो बीसी में होगा। आप कैसे बोल रहे हो, नहीं बताया, यही तो पूछ रहा जानते ही हूँ। सर। ग्राउंड से चेक करेंगे दोनों को, जिस पे कम रीडिंग होगा वो बीसी होगा, बताए नहीं थे, बोलो तो नहीं बताया, बताया है। चलो मान लो कि ये बीसी में, इस पे आ रहा है 700 रीडिंग, सब हो जाए, इसमें आ रहा है 300 रीडिंग, सब हो जाए, तो कौन मेरा बीसी होगा, 2 नंबर जिसको कम रीडिंग होगा बीसी होगा। जब ये बीसी में जंपिंग कैसे होगा, बताएगा ये बीसी में जंपिंग कैसे करेंगे, इसको किससे जोड़ेंगे, 4 को 6 से, 4 को 6 से, चलो 4 को 6 से, और 1 को 3 से, 1 को 3 से, और 7 को 8 से। 7 को 8 से। क्या सही लगाया है, हाँ? सही लगाया है जी सर, सही है सर। क्या सर,
जम्परिंग सही क्या गलत क्या सही है क्या सज्जा सही है 100% सही है क्योंकि ये 20 में भले वो यहाँ से स्टार्ट किया यहाँ से करते हैं ये 20 में हो गया ठीक है तो ये आपका BC में हो गया क्लियर है जम्परिंग कर दिया आप देखो जिस लाइन में BC मिलेगा वो लाइन 1 होगा किस लाइन में BC में जब ऐसे जम्परिंग किया लाइन 1 ये हुआ लाइन 2 ये हुआ लाइन 3 ये हुआ किस लाइन में BC में लाइन 1 क्योंकि आपको ये BC मिला तो लाइन 1 ये होगा अगर ये BC मिलता तो लाइन 1 ये होगा क्लियर सी बात है अगर इसमें मिला इसको लाइन 1 ये लाइन 2 ये लाइन 3 ठीक तो देखो लाइन 1 लाइन 2 लाइन 3 BC में बना तो BC में जोड़ना ही जोड़ना क्या हम क्या करेंगे इसको देखो यहाँ पे एग्जाम्पल मार दिए BC पे रीडिंग पहुंच गया अब यहाँ पे क्या हो गया रीडिंग हो गया बीस भी मारना है सर BC से नहीं मारेंगे BC में होंगे BC से नहीं मारेंगे बीस भी मारना है हाँ आप देखो BC आ गया BC से BC से रीडिंग में सर हाँ अरे भाई मारे तब रीडिंग आया अब तो यहाँ था वो रीडिंग था यहाँ पे रीडिंग था तो यहाँ पे मार दिया तो रीडिंग आ गया ना ट्रैक मिस था तभी हाँ ट्रैक मिस लगा था दिए आप ट्रैक जोड़ दिए आप देखो अगर इसका ट्रैक मिस है इसका भी ट्रैक मिस है तो रीडिंग आ रहा है ये लाइन 1 आएगा लाइन 1 ये हुआ ना सर क्यों आया सर लाइन 1 सर ये कनेक्शन ही है क्यों आया नहीं ऐसा ही होता है ऐसे ही होता हाँ आ गया इस पे रीडिंग आ गया अब इस पे रीडिंग नहीं आ रहा है लाइन 2 जाएगा इस पर उल्टा जाएगा लाइन 2 फिर क्या हो गया वहाँ रीडिंग पहुँच गया अब फिर लाइन 3 जो बचा वो किस में जाएगा है डाटा देखो यही चीज बता रहा हूँ हमको भी करते मुंह में रखेंगे बोलेगा किसको जाएगा BS पे जो है जी हाँ? हम बोलेंगे किसको जोड़े हैं किसको जोड़े हैं हो गया उसके बाद लाइन 2 किस पे जाएगा और लाइन 3 क्या आप नहीं कर सकते कोई भी इससे पूरा प्रिंट सौदा कर सकते हैं इस लॉजिक को याद रहेगा जी वही तो ये लॉजिक याद रहेगा आसानी के साथ जोड़ सकते हैं ठीक चलो एक बार और आप लोग समझा कॉपी करना है करो फिर आप लोगों को समझाते हैं कंफ्यूज है सर हाँ मतलब जो उल्टा पुल्टा सर जो जोड़े हैं ना वहीं पे कंफ्यूजिंग रहता है अरे वो क्या होगा ये घर का वायरिंग देखा है जी बनाया तो घर का वायरिंग देखा है वायरिंग करने को नहीं आता यही समझ घर का वायरिंग देखे हाँ हैं? देखे हैं एक पाइप में 17 को 15 को 14 को 13 को रहता है या नहीं रहता रहता है या नहीं रहता है अब उसमें कैसे पहचान जाते हैं कि ये फैन के लिए लाइट के लिए सिम कनेक्टर हो गया ऐसे हो सकता है सिम कनेक्टर कैसे हो सकता है कोई करेगा कोई दिक्कत नहीं किधर से हो सकता है ठीक है मैं वहाँ पे एक बॉल को माइनस कर लूँगा इसी कर दिया ना इसको नहीं नीचे वाला जी नीचे वाला ठीक है आप देखिए मैं इस पे नंबर देता हूँ 1 2 3 4 5 6 7 ठीक है आप देखो कौन 2 पे डाउट होगा मेरा BC का 2 या 6 पर या तो 2 होगा या तो 6 होगा क्योंकि बाहर का लाइन होगा 3 बॉल वाला लाइन होगा क्या यही बताए थे ना प्रकाश बाहर का लाइन है 3 बॉल वाला ये भी रह रहा था 3 बॉल वाला के बीच में ये रह रहा था ये दोनों में से कोई होगा हम कंफर्म कैसे करेंगे ये राउंड से दोनों को चेक करेंगे जिस पे कम रीडिंग होगा वो BC होगा सपोज दैट मैं इसको चेक कर रहा हूँ ये भी ये इस पे कम रीडिंग है सपोज 270 600 या 500 जो भी है ज़्यादा है ना ये आपका क्या हो गया BC हो गया जब ये BC हुआ तो कंफर्म कैसे होगा प्रकाश बताएगा
जब उसको समझना है उसको नहीं बोलेंगे। 1 3 सर। एक बीसिम कौन है देखो, बोलो अस्पताल बीच वाला बीच की मॉडल को पता भी नहीं है बताने 3 8 बोलते हैं 2 7 कि नहीं देता है समझ गए। चलो इसी बात को बताओ, लाइन 1 में कौन कौन सा पॉइंट है आपको लाइन 1 निकालना, वरना लाइन 1 लाइन 2 लाइन कितना मिस जोड़ेंगे। लाइन 1 में सर VS हो रहा है। बोलो बोलो कौन कौन है लाइन 1 में बॉल, ऐसी का लाइन 1 में बॉल कौन कौन सा है, कौन लाइन 1 होगा। चलो ये कंफ्यूजन में तुम बताओ इसी को पूछे सर। अच्छा लाइन 1 में कौन कौन सा टिप्स नजर आ रहा है आपको। लाइन 1 से रीसेट में जाएगा लाइन 1 में कौन कौन सा किसको पहले लाइन 1 मानेंगे, लाइन 1 किसको मानेंगे, कौन कौन सा पॉइंट लाइन 1 में है। लाइन 1 पॉइंट कौन सा है सर हाँ किसा 8 हाँ लाइन 1 में कौन कौन सा ऐसी का बॉल आ रहा है, पॉइंट आ रहा है, आ रहा है ना, ये लाइन 1 हो गया। ये क्या हो गया, आप 2 बॉल वाला हमेशा लाइन 3 ही होता है, उसमें भी देखिए 2 बॉल वाला लाइन 3 था, लाइन 1 लाइन 2 लाइन 1 ऐसे लाइन 1 लाइन 2 लाइन 3, ठीक है। ये क्या है, ये ग्राउंड है, तो बीच में कौन होगा, रुको 1 2 3 4 5 6 बताओ बीच में कौन होगा सिम कैरेक्टर में। 1 नंबर 1 नंबर तो ग्राउंड लिखा हुआ, ग्राउंड भूल गए, तुरंत बोल जाते दूध खाया छेना भूल गया, छेना खाया तो रोटी भूल गया, रोटी खाया भात भूल गया। बोलो सिम कैरेक्टर में भी सिम कौन होगा, 1 2 3 4 5 6 में से कौन होगा। क्यों कंफ्यूज हो रहा है, नहीं समझ में आया। 6 नंबर में बोलने में क्या था, बी सिम के सामने वाला हमेशा बताए कि बी सिम के सॉरी ग्राउंड के सामने वाला बी सिम होता है, तब भी आप लोग कंफ्यूज कर रहे हैं, इतना टाइम लग रहा है। एक भी सी बात याद में रखें, कैसे होगा ग्राउंड के सामने वाला, इसलिए ग्राउंड लिख दिए वहां पर, तो बी सिम कौन होगा, 6 नंबर होगा। ये आपका बी सिम हो गया, ये आपका क्या होगा, ये क्या होगा, ये हो गया। ये देखो बी सिम किस पे जाएगा, ट्रैक में से जोड़ेंगे ना, लाइन 1 किससे जाएगा, क्या कह रहा है, लाइन 1 किससे जाएगा, लाइन 2 ठीक है, अब लाइन 3 अब हो गया, कोई किसी के ऊपर नहीं, उलझन हो रहा है, किसी के ऊपर चला गया। आप सवाल अलग है बनाएंगे, अलग हो गया, हो गया समझ में, आपको कोई दिक्कत नहीं ना है, नहीं समझ में आया, किसको समझ में नहीं आया बोलो, अगर इस चीज को और किसी को कंफ्यूजन है तो बोलो। हमको है सर, और हाँ क्या समझ में नहीं आपको, क्यों जोड़ेंगे, क्यों जोड़ेंगे, क्या कैसे जानेंगे कि उस पे जाएगा, क्या पूछना चाह रहा है, वही सर, क्या वही कैसे जानेंगे जो मतलब उसका इसमें आएगा और इसका उसमें जाएगा, यही सवाल है ना। जी सर। हम जो कह रहे हैं वही सही है, बस इसको मानना। आदिल सर बोल रहा है कैसे होगा तो ऐसे ही होगा, कल प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा। आदिल सर अपने घर से नहीं बोल रहा, अपना नहीं सर। दिमाग से नहीं बोल रहा है, जो बोर्ड में है वही बोल रहा है। तो वही तो हम थोड़ी जो टेक्नीशियन बनाया वो क्यों ऐसा किया वो बता सकते हैं, लेकिन हम लोग पाते हैं इसको ऐसा बताते हैं। क्या हम अपने दिमाग की मशीन से चेक करके पाते हैं ऐसा, इसलिए ऐसा बताते हैं। बाकी बनाने वाले ने क्यों ऐसा किया तो वही बता सकता है। अब दो चार यही ना आपका सवाल का जवाब हम क्या करेंगे, डायरेक्ट क्या से आकर सिंपल एक बात जान लो, सेम कॉन्फ़िगरेशन है मेरा, ये बोर्ड का कनेक्शन है, पॉइंट है, ये वाला किसके लिए, इसके लिए। यहाँ देखो ये स्विच किसके लिए, इसके लिए, ठीक है। ये स्विच किसके
किसके लिए है? तो मेरा अदर लाइट के लिए, ये स्विच किसके लिए? इस लाइट के लिए। ये स्विच किसके लिए है? फैन के लिए, ठीक है। अब सेम कोड वहां पे लगा हुआ था, यही कॉन्फ़िगरेशन किया हुआ सेम। ये वाला बटन स्विच किसके लिए है? ये वाला दूसरे लाइट के लिए है, ये वाला फैन के लिए है, और ये वाला लाइट के लिए है, ये लाइट के लिए। सेम अगर कॉन्फ़िगरेशन है, अगर ये लाइट पे रोशनी नहीं आ रहा है, ऐसा नहीं करंट नहीं आ रहा है, हम यहाँ से ना चेक करेंगे भाई। एक बात सर, हम अपने ठीक बनाएंगे, अगर जिस यहाँ से आप ऐसी ट्रैक से या सिम ट्रैक से चेक करेंगे, जिसमें बीप करेगा उसमें जोड़ने से नहीं होगा। जब बीप करेगा तो क्यों जोड़ेंगे भाई? ग्राउंड से मिला हुआ है रेडिंग बीप है तो ऑलरेडी ट्रैक रुकना हुआ है। ये तो हम मिस है इसलिए बोल रहे हैं। आप कनेक्टर चेंज करने में प्रिंट चला गया, अक्सर कनेक्टर चेंज करने में प्रिंट चला जाता है। ये को प्रिंट चला गया, दो को प्रिंट चला गया, तीन को प्रिंट, चारों प्रिंट, पांचों प्रिंट, छह प्रिंट चला जाएगा। मैंने क्या बोला था, कहीं दूसरे चिपका के सिम काम करा सकता हूँ। आप जैसे मान लीजिए सर, ये एक प्रिंट जाएगा, मैं लिख ही देता हूँ, इनिशियल करता हूँ, पूरा कट यार घूम लोगे, कोई नहीं बना पाएगा। सर जैसे 6 नंबर इसका है और उसका 6 नंबर एक प्रिंट जाने पर। हाँ, और मैं आपको बता रहा हूँ 6 प्रिंट चला जाएगा, फिर भी आपको मैं सिम काम करा के दिखा दूंगा 100%। एक मोबाइल में 17 को सिम, 18 को सिम, 20 को सिम, 50 को सिम बोलोगे, काम करा के दिखा देंगे। ये सिम मोबाइल हम कर लेगा। हाँ, लेकिन वन टाइम एक सिम काम करेगा। जिसमें ना रेडिंग ना भी बैग उसमें ट्रैक जोड़ेगा। मैंने 17 को सिम कनेक्टर को एक वो गद्दा नहीं आता किसके साड़ी के अंदर में कूट, उस कूट में 17 को कनेक्ट, एक सिम कनेक्टर लग गया, 4 सिम कनेक्टर मैंने बनाया, 4 सिम कनेक्टर, ठीक है। आप देखिए, हम जान रहे हैं, इसमें चेक कर रहे हैं, ये आपका क्या है? ग्राउंड है। ये बीसी होगा, रीसेट होगा, क्लोज रीसेट होगा, डाटा रीसेट होगा, और ये एलसी, ठीक है। जान गए? इसको भी हम किसी एक को ग्राउंड मान लें, किसी एक को सेम बना दिया, ठीक है, मान लीजिए किसी को ग्राउंड बनाते हैं, या इसको ग्राउंड बनाते हैं, किसी को बना सकते हैं, किसी को ग्राउंड बनाते हैं, ठीक है। तो ये बीसी हो गया, रीसेट हो गया, क्लोज रीसेट हो गया, डाटा रीसेट हो गया, एलसी हो गया। उस तरह पे आते हैं, ठीक है। ये आपका ग्राउंड है, क्या है? आपका ग्राउंड है। ये क्या होगा? रीसेट, क्लोज रीसेट, डाटा रीसेट, एलसी। इसमें चेक कर रहा हूँ, ये ग्राउंड हो गया, सपोज ये क्या हो गया? रीसेट, क्लोज रीसेट, डाटा रीसेट, एलसी। ये 4 सिम कनेक्टर हुआ। देखो, ये सिम को भी सिम जोड़ दिया, रीसेट को रीसेट से, लाइन 1 को रीसेट से, लाइन 2 को क्लोज रीसेट से, लाइन 3 को डाटा रीसेट से। ये लाइन 3 है ना, ठीक। ये L3, L2 और L4 है ना, ये हो गया, ठीक। इसको कहाँ जोड़ेंगे? इसको ग्राउंड से, ठीक है। अब देखिए, फिर मैंने क्या किया, इसका ग्राउंड जोड़ दिया, इसका भी सिम जोड़ दिया, इसका R से R को जोड़ दिया, CR से जोड़ दिया, DR को DR से जोड़ दिया, हो गया, ठीक। अब फिर क्या किया, यहाँ से हम ग्राउंड को ग्राउंड जोड़ दिए, बीसी को बीसी से जोड़ दिए, रीसेट को रीसेट से जोड़ दिए, क्लॉक रीसेट को क्लॉक रीसेट जोड़ दिया, डाटा रीसेट को डाटा रीसेट जोड़ दिए। अब फिर हम यहाँ पे क्या किए, बीसी को बीसी जोड़ दिया, ग्राउंड को ग्राउंड जोड़ दिए, रीसेट को रीसेट जोड़ दिया, क्लॉक रीसेट को क्लॉक रीसेट जोड़ दिया, डाटा रीसेट को डाटा रीसेट जोड़ दिया। चारों सिम काम करेगा, लेकिन टावर एक ही का आएगा, जिसको सेलेक्ट करके रखेगा। मान लीजिए आपका, ये देखिए, ये आपका एक कनेक्टर कौन है भाई? ये एक कनेक्टर हो सिम 1, ठीक। ये आपका हो गया सिम 2, ये आपका हो गया सिम 3, और ये आपका हो गया सिम 4, ये आपका हो गया सिम 2। अब मान लीजिए इसमें आपने लगाया BSNL, ठीक। इसमें लगाया आइडिया, इसमें लगाया आपने जियो, इसमें लगाया एयरटेल, ठीक। आप किसी एक को सेलेक्ट करेंगे, सिम सर्विस पे जाएंगे, उसमें आपका ऑप्शन चारों दिखाएगा जी। आप आइडिया सेलेक्ट करेंगे तो आइडिया का टावर आते रहेगा, उसी से कॉल होगा, उसी से कॉल आएगा, उससे कॉल जाएगा। आपने जियो को सिलेक्ट करना है, जियो से कॉल आएगा, जियो से कॉल जाएगा। आप BSNL को सिलेक्ट करेंगे, BSNL में कॉल आएगा, BSNL में कॉल जाएगा।
आप एयरटेल को सिलेक्ट करेंगे, एयरटेल में कॉल आएगा, एयरटेल में कॉल जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं है इसमें, जैसे क्या 2 सिम है ना लगा हुआ, तो जिस पे कॉल करोगे उस पे जाता है कि नहीं जाता। हमको सिलेक्ट करने की जरूरत नहीं है, एयरटेल लगाएंगे एयरटेल पे, जियो पे लगाएंगे जियो पे जाएगा। लेकिन इसमें ऐसा नहीं होगा, किसी को सिलेक्ट करके रखोगे उसी पे जाएगा। अगला ट्राई कर रहा है आपका BSNL पे और आपने वहाँ सिलेक्ट कर रखा आइडिया। हाँ, एक सिम की जगह आप 4 सिम लगाइए, 10 सिम लगाइए, तो सर क्या बोलेगा सर, जैसे डाइवर्ट सब किया काम हुआ करेगा, बट एट ए टाइम One time. ऑन सिम। तो इसी को डाइवर्ट जो बोलता है, किसी को लगाते हैं तो डाइवर्ट जो कॉल बताता है सर, यही कारण से बताता है ना क्या? नहीं, डाइवर्ट सेटिंग से करता है वो ना। तो आपका मर्जी है। आपका मर्जी। आप कह रहे हैं कि जब मैं कॉल ना उठाऊं तो तीसरे रिंग पे कॉल डाइवर्ट हो जाए, वो आप पर मर्जी। किसी का कॉल- आप कह रहे हो कि जब मैं बात कर रहा हूँ तो मैं सारा सब्जेक्ट में भी जाएगा। कर दो तो जिससे मेरा मोबाइल ऑफ होगा तो उसको फोन हाँ। आएगा, वो पता चलेगा तुमको कि तुम्हारा मोबाइल हाँ। ऑफ कौन सा है। नंबर होता है जब वो फॉरवर्ड करता है सर? फिर नंबर जो होता है फॉरवर्ड करता है। हाँ, तो उसका नंबर होता है एंड्रॉइड, ऐसे सेटिंग से भी होता है, ऐसे नंबर होता है। बहुत से मोबाइल नंबर से भी होता है सेटिंग नंबर। स्टार 0 ऑप्शन आएगा। 2 स्टार अपना मोबाइल नंबर डाल है ना, टाइप कर देंगे और उसके बाद